जय जिनेंद्र। हमारा लक्ष्य है कि हम टाइपराइटर एनिमेशन बनाएं। टाइपराइटर एनिमेशन कुछ ऐसे दिखती है जिसके अंदर टेक्स्ट अपने आप एनिमेट होता रहता है और यहाँ पे हमें टेक्स्ट लिखा रहे स्वागतम भारतवासियों, और अगर हम इस पर हाइट पे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली ये चली जाती है। तो चलिए देखते हैं ये हम कैसे बना सकते हैं। इस एनिमेशन को बनाने के लिए हमें 3 स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। सबसे पहले हमें मार्कअप लिखना पड़ेगा जो कि रिस्पॉन्सिबल होएगा ये डिस्प्ले करने के लिए स्टैटिकली। सेकेंड स्टेप ये होगा कि जो भी हमारा टारगेट एलिमेंट है जिसको हम एनिमेट करना चाहते हैं, जैसे कि ये हमारा टारगेट एलिमेंट जिसको हम एनिमेट करना चाहते हैं, उसको हमें कंडीशनली लॉजिक के थ्रू हाइड और डिस्प्ले करना पड़ेगा, जो कि हम यहाँ पे कर रहे हैं। यहाँ पे हम लोग एक वेरिएबल डिफाइन किया विजिबल। जैसे हम बटन पे क्लिक करते हैं तब हम उसको टॉगल कर देते हैं, जिसके बेसिस पे हम लोग ये जो हमारा टारगेट एलिमेंट जिसको हमें एनिमेट करना है पी टैग को, उसको हम दिखाते हैं। फर्स्ट और सेकेंड स्टेप हमने कर दिया है, जो कि है मार्कअप लिखना और लॉजिक लिखना, जिससे कि ये पी टैग जो है वो कंडीशनली डिस्प्ले हो। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या करता है कि हमें इसको एक ट्रांजिशन से कनेक्ट करना है। हम एक कस्टम जावास्क्रिप्ट ट्रांजिशन लिखेंगे जो कि हम यहाँ पे स्पेसिफाई कर देते हैं। इस ट्रांजिशन का नाम है टाइपराइटर। अब हम ये टाइपराइटर ट्रांजिशन को यहाँ पे डिफाइन करना पड़ेगा। पैरम्स के लिए हमें एक नोड मिलेगा और हमें डेटा मिलेगा। अब ये नोड क्या है? ये नोड ये हमारा पी एलिमेंट है जो कि हमें दिया जाएगा, और ये डेटा क्या है? और ये जो डेटा है वो जो डेटा है जो हम यहाँ पर पास कर सकते हैं। हम यहाँ पे कुछ डेटा पास कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे एक स्पीड डेटा पास कर सकते हैं, जैसे कि ये स्पीड कॉलन 2। ये जो डेटा है वो यहाँ पे सब्स्टिट्यूट हो जाएगा। अब ये जो टाइपराइटर है उसको रिटर्न करना पड़ेगा एक ऑब्जेक्ट जिसकी एक प्रॉपर्टी है ड्यूरेशन, जो कि ड्यूरेशन होगी जितनी देर तक ये एनिमेशन चलेगी। फॉर एग्जांपल अगर मैं 500 मिली सेकेंड लिखता हूँ तो ये 500 मिली सेकेंड तक चलेगी। और एक और प्रॉपर्टी है वो है टिक। टिक के अंदर हमें जो वेरिएबल मिल रहा है वो एक नंबर है जो कि 0 से लेके 1 तक जाएगा। 0 से लेके 1 तक जाएगा, और जिसके बेसिस पे हमें हमारा जो पी एलिमेंट है उसकी स्टेट चेंज करनी है। जैसे कि अगर टी 0.5 हुआ तो हमें हाफ 50% टेक्स्ट दिखाना है, और अगर टी 0.25 हुआ तो हमें 25% टेक्स्ट दिखाना है। वो हमें यहाँ पे लॉजिक लिख के करना पड़ेगा। अब मैं आपको एक बार ये डेटा डिस्प्ले करना चाहता हूँ कि कैसे दिखता है ऐसे, और मैं आपको टी दिखाना चाहता हूँ कि कैसे ये मूव करता है। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ और अपना डेव कंसोल खोल लेता हूँ। अब आप देख सकते हो कि जो हमारा टी वेरिएबल है ये वाला वो लॉग हो चुका है, और 0 से लेके ये 1 तक जा रहा है, और हमारा डेटा वेरिएबल भी लॉग हो चुका है जिसकी वैल्यू है स्पीड कॉलन 2 जो कि हमने यहाँ पर पास करी है। अब हमें क्या करना है कि हमें सबसे पहले हमें ड्यूरेशन डिफाइन करनी है कि हमें टेक्स्ट की लेंथ के बेसिस पे हमें ड्यूरेशन यहाँ पे डिफाइन करनी है, और फिर हमें टिक फंक्शन के अंदर हमें स्टेट चेंज करनी है पी की, कि जैसे कि 0.5 हमारा टी की वैल्यू है तो हम 50% टेक्स्ट दिखाएं वैसे। तो हमें ड्यूरेशन कैलकुलेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि हमें जो नोड है पहले उसका टेक्स्ट लेना पड़ेगा, उसके अंदर क्या टेक्स्ट है। अब हम क्या करेंगे कि हमें ड्यूरेशन डिफाइन करने के लिए क्या करेंगे कि जो हमारा टेक्स्ट की लेंथ है उसको 0.01 से डिवाइड कर देंगे। अगर हमारे टेक्स्ट की लेंथ 10 है और इसको हम 0.01 से डिवाइड करते हैं तो क्या होएगा कि इसकी वैल्यू आ जाएगी 1000 मिली सेकेंड। अगर इसकी टेक्स्ट की लेंथ 5 है और उसको हम 0.01 से डिवाइड करते हैं तो इसकी ड्यूरेशन आ जाएगी 500 मिली सेकेंड।
और ड्यूरेशन को हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अब टेक्स्ट फंक्शन में हमें क्या करना पड़ेगा कि हमें जितना भी परसेंट टेक्स्ट टी के बेसिस पे करना है वो हमें लिखना पड़ेगा, जो कि हम ऐसे कर सकते हैं। इसके अंदर हम क्या करें कि जो भी हमारे टेक्स्ट की लेंथ है उसको हम टी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं और फिर उसको फ्लोर कर रहे हैं। अगर टेक्स्ट की लेंथ 10 है और टी की वैल्यू 0.5 है तो ये 5 आ जाएगा। और हम फिर क्या करेंगे कि हम जो का नोट का जो टेक्स्ट कंटेंट है वो हम जो टेक्स्ट को उसको स्लाइस कर देंगे 0 से लेके जो भी हमारी आई तक है, और इससे चेंज हो जाएगा ये। अब ये एनिमेशन चलनी चाहिए, जो कि ये चल रही है। अगर हम डेटा वेरिएबल को भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, जैसे हम यहाँ पे स्पीड पास कर रहे हैं तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि स्पीड बाय डिफ़ॉल्ट 1 होगी और जो भी ड्यूरेशन है उसको हम स्पीड से डिवाइड कर देंगे। अगर हमारा ड्यूरेशन मान लो यहाँ पे 500 मिली सेकेंड आए और इसको हमारी स्पीड 1 है तो 500 मिली सेकेंड होगी। अगर स्पीड 2 होगी यानी हमें 2 टाइम्स करना है तो क्या आएगा 500 डिवाइडेड बाई 2 250 मिली सेकेंड, यानी हमने ड्यूरेशन को कम कर दिया है और इससे हमारी एनिमेशन जल्दी हो जाएगी। अगर ये स्पीड हमारी 5 होती तो हम और ड्यूरेशन यहाँ पे 500 मिली सेकेंड आती तो 500 को 5 से डिवाइड करते तो 100 मिली सेकेंड होती। तो आप देख लीजिए अगर मैं इसको 5 पे करता हूँ तो कितना फास्ट चलता है, देखो कितना फास्ट चला। तो सारांश में जब भी आपको टाइपराइटर एनिमेशन बनानी हो तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि आपको ट्रांजिशन कॉलन टाइपराइटर लिखना है और आपको एक फंक्शन डिफाइन करना है टाइपराइटर फंक्शन, जो कि एक नोड लेगा और कुछ डेटा लेगा जो कि आप यहाँ पर पास कर रहे हैं, और एक ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा जिसकी ड्यूरेशन प्रॉपर्टी होगी जो कि आप कैलकुलेट करोगे टेक्स्ट की लेंथ के बेसिस पे, और एक टिक फंक्शन होगा जिसकी टी की वेरिएबल के वैल्यू के बेसिस पे आप अपने टेक्स्ट की स्टेट कैलकुलेट करोगे। धन्यवाद।